हेलो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने Vivo Y75 एंड्रॉइड मोबाइल फ़ोन में आप जो है अपने मोबाइल फ़ोन की स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम को आप कैसे सॉल्व कर सकते हैं। आज की इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ। तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, आपको सबसे पहले तो करना क्या है कि आपको जो है ना अपने मोबाइल फ़ोन का जो स्पीकर होता है ना, ये जो स्पीकर होता है इसे आपको जो है ना अच्छे से साफ़ कर लेना है। ठीक है, ये जो स्पीकर होता है ना, होता क्या है कि हमें काफ़ी लंबे समय से अपने फ़ोन को यूज़ करते हैं ना, तो स्पीकर के अंदर धूल मिट्टी जमा हो जाती है। इसको आपको जो है हल्के हाथों से साफ़ कर लेना है। ठीक है ना, तो हल्के हाथों से साफ़ करना है, ज़्यादा दबाव या ताकत नहीं लगानी, नहीं तो स्पीकर के अंदर की साइड के पार्टिकल डैमेज हो सकते हैं, जिससे आपके मोबाइल फ़ोन का स्पीकर बिल्कुल ही ख़राब हो सकता है। ठीक है, तो आपको नीचे की साइड और ऊपर की साइड वाले दोनों स्पीकर को आपको अच्छे से साफ़ कर लेना है। ठीक है, इससे आपके मोबाइल फ़ोन की स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम जो है वो सॉल्व हो सकती है। अब दोस्तों यहाँ पर आपको अगला प्रोसेस करना क्या है कि आपको अपने मोबाइल फ़ोन को एक बार रीस्टार्ट कर लेना है। रीस्टार्ट कैसे करेंगे? देखिए, मोबाइल फ़ोन के साइड में जो पावर बटन होता है इसे आपको उंगली से दबा के रखना है। ठीक है, तो स्क्रीन के सामने ना एक छोटा पेज ओपन होगा इस तरीके का, इसमें आपको रीस्टार्ट का ये ऑप्शन मिल जाएगा। इसमें आपको रीस्टार्ट पे टैप करना है। इससे क्या होगा, आपका मोबाइल फ़ोन जो है ऑटोमेटिक स्विच ऑफ हो जाएगा। फिर इसके थोड़ी देर बाद मोबाइल फ़ोन ऑटोमेटिक स्विच ऑन हो जाएगा। रीस्टार्ट करने से क्या होता है कि हमारे मोबाइल फ़ोन के एंड्रॉइड सिस्टम में अगर कोई छोटी मोटी कमी होती है तो वो दूर हो जाती है। जैसे कि मोबाइल फ़ोन हैंग करता है, ठीक है ना, मोबाइल फ़ोन का स्पीकर में साउंड की प्रॉब्लम होती है, नेटवर्क की प्रॉब्लम होती है, ऐसी बहुत सारी प्रॉब्लम जो है वो रीस्टार्ट करने से सॉल्व हो जाती है। आप अपने फ़ोन को एक बार जो है रीस्टार्ट जरूर कर लीजिए। अब इसके बाद दोस्तों आपको करना क्या है कि यहाँ पर आपको अपने मोबाइल फ़ोन में ना ब्लूटूथ एक बार चेक कर लेना है कि कहीं आपका ब्लूटूथ जो है किसी दूसरे डिवाइस के साथ कनेक्टेड तो नहीं है। कई बार ऐसा होता है ब्लूटूथ दूसरे डिवाइस के साथ कनेक्टेड होता है ना, तो हमारे मोबाइल फ़ोन के स्पीकर में से साउंड की आवाज़ नहीं आती है। ठीक है ना, तो इस ब्लूटूथ बंद कर देना है अगर कनेक्टेड है तो। और दोस्तों यहाँ पर आपको एक चीज़ और ध्यान रखनी है कि आपको मोबाइल फ़ोन चेक करने की साइलेंट मोड पे एक्टिवेट तो नहीं है। कई बार ऐसा होता है ना, साइलेंट मोड पे एक्टिवेट होने की वजह से भी हमारे मोबाइल फ़ोन के स्पीकर में से साउंड की आवाज़ नहीं आती है। तो आपको जो है ना साइलेंट मोड यहाँ से हटा देना है। अगर आपका स्टेटस बार में साइलेंट मोड नहीं मिलता है तो आपको ये वॉल्यूम बटन मोबाइल फ़ोन का साइड में दबाना है, तो ये आएगा पेज। इसमें अगर ये जो बेल का आइकन पे क्रॉस लगा होगा तो इसे हटा देना है। क्रॉस लगा होगा बेल के आइकन पे तो हटा देना है। ठीक है ना, अब ये एक बात और चेक करनी है कि आपका मोबाइल फ़ोन में जो एयरप्लेन मोड होता है वो आपका कहीं चालू तो नहीं है। एयरप्लेन मोड जो है चालू होने से भी हमारे मोबाइल फ़ोन के स्पीकर में से साउंड की आवाज़ नहीं आती है। ठीक है ना, तो आपको एयरप्लेन मोड को बंद कर देना है अगर चालू है तो। और यहाँ पर एक चीज़ और ध्यान रखनी है कि आपके मोबाइल फ़ोन में जो डू नॉट डिस्टर्ब की सेटिंग होती है, कहीं ये भी आपकी चालू तो नहीं है। ठीक है ना, आपको जो है इसे भी बंद कर देना है, डू नॉट डिस्टर्ब की सेटिंग को। अगर डू नॉट डिस्टर्ब की सेटिंग यहाँ पर आइकन यहाँ पे नहीं मिलता है तो आपको करना क्या है, मोबाइल फ़ोन का आपको जो है ना सेटिंग पेज ओपन करना है। इसके अंदर आपको जो है नीचे की साइड ये ऑप्शन मिलता है, आपको ये साउंड एंड वाइब्रेशन का इसे सिलेक्ट करना है। इसके अंदर आपको नीचे की साइड ये डू नॉट डिस्टर्ब का सेटिंग मिल जाएगी, इसे सिलेक्ट करना है। इसके अंदर आपको डू नॉट डिस्टर्ब की ऑप्शन के सामने वाला बटन अगर चालू है तो इसे आपको बंद कर देना है, ब्लैक कलर में ऑफ कर देना है इसको। ठीक है ना, ये मैंने आपको दो तरीके बता दिए डू नॉट डिस्टर्ब की सेटिंग को ऑफ करने के। ठीक है ना, अब यहाँ पर आपको अगला प्रोसेस करना क्या है कि आपको अपने मोबाइल फोन को एक बार रीसेट करना है। कैसे करेंगे? देखिए, मोबाइल फोन का आपको है ना सेटिंग पेज ओपन करना है। इसके अंदर आपको जो है सबसे नीचे ये सिस्टम का ऑप्शन सेलेक्ट करना है। इसके अंदर आपको नीचे की साइड ये रीसेट ऑप्शन मिलेगा, इसे टैप करना है। इसके अंदर आपको ये ऑप्शन मिलेगा इरेज ऑल डेटा फैक्ट्री रीसेट का, इसे आप टैप करेंगे तो आपका मोबाइल फोन रीसेट हो जाएगा और आपके मोबाइल फोन में जो स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम है वो आपकी सॉल्व हो जाएगी। लेकिन यहाँ पर दोस्तों आपको रीसेट करने से पहले ना दो बातों का ध्यान रखना है। पहली बात तो ये कि आपके मोबाइल फोन में जितना भी डेटा है ना, तो वो सारा डेटा जो है किसी दूसरे मोबाइल फोन में या कंप्यूटर लैपटॉप में कहीं पर भी ट्रांसफर कर लेना है पहले। ठीक है, और दूसरी बात आपको ये ध्यान रखनी है कि आपके मोबाइल फोन में जो जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड होगा वो आपको पहले से लिख के रख लेना, नोट करके रख लीजिए। ठीक है ना, ताकि आप अपने फोन में जीमेल आईडी को दोबारा लॉग इन कर पाएंगे। तो ये दो काम आपको पहले कर लेना है, उसके बाद ही आपको अपने मोबाइल फोन को रीसेट करना है। ठीक है ना, यहाँ पर दोस्तों आप ये सारे प्रोसेस आप स्टेप बाय स्टेप फॉलो कीजिए तो आपके मोबाइल फोन में जो स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम है वो आपकी सॉल्व हो जाएगी। अगर ये सारे प्रोसेस यूज करने के बाद भी अगर आपकी ये प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती है तो आपको करना क्या है कि आपको अपने मोबाइल फोन के सर्विस सेंटर चले जाना है, वहां पर आपको अपने मोबाइल फोन को दिखा देना है। हो सकता है आपके मोबाइल फोन के हार्डवेयर में कोई दिक्कत होगी जिसकी वजह से आपके मोबाइल फोन के स्पीकर में से साउंड की आवाज नहीं आ रही है। ठीक है ना, तो यहाँ पर दोस्तों आपको मैंने जितने प्रोसेस बताए हैं इस वीडियो में वो आपको मोबाइल फोन की सॉफ्टवेयर के जरिए बताए। अगर आपके मोबाइल फोन के सॉफ्टवेयर के जरिए अगर स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम भी सॉल्व हो जाती है, अगर मोबाइल फोन के हार्डवेयर में कोई दिक्कत होती है तो आपको अपने मोबाइल फोन के सर्विस सेंटर जाना ही पड़ेगा।